सबसे पहले बात, कफ सिरप कांड में आज बड़ा एक्शन शुरू हो गया। फरार चल रहे मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल की संपत्ति की कुर्की शुरू की गई। सोनभद्र पुलिस आज संपत्ति कुर्क करने वाराणसी पहुंची। मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल की करीब 28 करोड़ 50 लाख की संपत्ति आज कुर्क की जाएगी। लग्जरी गाड़ियां, घर, मकान सभी कुर्क किए जाएंगे। ये बड़ा एक्शन लिया जा रहा है और ये पूरा कांड है कफ सिरप से जुड़ा हुआ, जहां ये बड़ा कांड और अब बड़ा एक्शन इसके तहत लिया जा रहा है। फरार चल रहे मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल की संपत्ति की कुर्की अब शुरू की जा रही है और बार बार नोटिस दिए जाने के बावजूद भी जब शुभम जायसवाल सामने नहीं आया है तो अब संपत्ति की कुर्की भी शुरू की जा रही है। सोनभद्र से टीम पहुंची है और वाराणसी में भी कार्रवाई की जा रही है। बता दें कि जो ये पूरा कफ सिरप कांड है जिसमें कई मौतें भी सामने आई हैं, हालांकि उत्तर प्रदेश में नहीं, लेकिन उसके बावजूद जो शुभम जायसवाल है वो वाराणसी से ऑपरेट कर रहा था और अब यहाँ पे जो उसकी संपत्ति है उसकी कुर्की की कार्रवाई शुरू हो गई है। सोनभद्र पुलिस आज संपत्ति कुर्क करने वाराणसी पहुंची। मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल की करीब 28 करोड़ 50 लाख की संपत्ति आज कुर्क की जाएगी। लग्जरी गाड़ियां, घर, मकान ये सभी कुर्क किए जाएंगे और इसके लिए तैयारी पूरी हो चुकी है। टीम सोनभद्र से यहां पहुंच चुकी है और कफ सिरप कांड में ये बड़ा एक्शन देखा जा रहा है। बेहद ही बड़ा एक्शन ये लिया जा रहा है। मास्टरमाइंड शुभम जायसवाल के खिलाफ ये कार्रवाई की जा रही है। चलिए हम ज्यादा जानकारी लेंगे। मेरे सहयोगी रवि पांडे हमारे साथ जुड़ गए हैं वाराणसी से। रवि, सबसे पहले तो तस्वीरें दिखाइएगा, कितने सुरक्षा बल यहां पर मौजूद है, कितने एरिया में ये पूरी जो संपत्ति है शुभम जायसवाल की उसे कुर्क किया जाएगा? जी बिल्कुल, देखिए तस्वीरें देखिए, ये वाराणसी के रथ यात्रा क्षेत्र है और यहाँ पर सबसे बड़ी संपत्ति जो है वो शुभम जायसवाल के पिता के नाम भोला जायसवाल की थी। यह शुभम जायसवाल ने इसको 2 साल पहले खरीदा था, जो अपने पिता के नाम से खरीदा था। उसके बाद इसका जो जब्तीकरण की जो कार्रवाई है वो आज शुरुआत की गई है और सबसे पहले इसकी शुरुआत की गई है आज वाराणसी में 3 मकानों पर शुभम के 3 ठिकानों की जो जब्तीकरण की जो कार्रवाई है वो होनी है और शुरुआत इस मकान से की गई है। यहाँ पर जो नोटिस है उसको चस्पा कर दिया गया है, सील की कार्रवाई हो चुकी है और जो मुख्य गेट है अब उस मुख्य गेट पर सील की कार्रवाई की जा रही है। इसके बाद से ये जो संपत्ति है वो सरकारी संपत्ति हो गई है। इस कार्रवाई के पहले बाकायदा शुभम के परिवार वालों को नोटिस दिया गया था। शुभम के हाजिरी की बात की गई थी कि कोर्ट में वो पेश हो, लेकिन जब कोर्ट में पेश नहीं हुआ तो उसके बाद से यह कुर्की की कार्रवाई की गई है। एक बड़ी कार्रवाई की जा रही है। टोटल अगर संपत्ति की अगर बात करें तो 28 करोड़ 50 लाख की जो संपत्ति है वो आज कुर्क की जा रही है। पहली यहाँ रथ यात्रा पर है, उसके बाद यहाँ से सीधे सिगरा सोनभद्र पुलिस जाएगी और वहाँ पे उनके 2 मकानों पर जब्तीकरण की कार्रवाई होगी। तो कफ सिरप मामले में एक साफ ये संदेश दे दिया गया है कि किसी भी तरह का जो नरमी है उसको नहीं बरता जाएगा, कार्रवाई की जाएगी और कठोर से कठोर कार्रवाई की जाएगी। तो उसकी जो तस्वीर है वो यहाँ पे देखने को मिली है। बीएनएस की धारा 107 के अंतर्गत पहले पूरे संपत्ति का जो एक रिपोर्ट है वो रिपोर्ट बनाया गया। इसके बाद कोर्ट से आदेश लिया गया और कोर्ट से आदेश लेने के बाद कुर्की की कार्रवाई शुरू हो गई है। बहुत शुक्रिया रवि, ये तमाम तस्वीरें, जानकारी हम तक पहुंचाने के लिए। और बेहद ही महत्वपूर्ण दिन आज का, क्योंकि ये एक्शन एक बड़ा एक्शन है जो कि रीढ़ की हड्डी तोड़ने के लिए लिया जा रहा है। शुभम जायसवाल जो फरार चल रहा है इस पूरे कफ सिरप कांड में, अब उसके खिलाफ ये कार्रवाई की जा रही है।